मॉर्गनी कंपनी ने एक ऐसी कार बनाई है जो कि टार्जन मूवी जैसे ही अपने ऊपर होने वाले डैमेज को खुद से ही रिपेयर कर लेती है। इसके लिए कंपनी ने पूरी कार में सेंसर्स लगाए हुए हैं। छोटे से छोटे डैमेज और क्रैक को डिटेक्ट करके नैनो ट्यूब के जरिए कार को रिपेयर कर देती है और फिर से कार को नई बना देती है। कार में एक इंजन नहीं बल्कि चारों टायर में छोटे छोटे इंजन फिट किए गए हैं, जिसके कारण चारों टायर में खुद की पावर होती है। और ये एक इलेक्ट्रिक कार है जिसकी टॉप स्पीड 354 किलोमीटर प्रति घंटा है। ये रिपेयर करने वाली टेक्नोलॉजी आपके स्मार्टफोन में होती तो कितना अच्छा होता, आप लोग सोच के कमेंट कीजिए।